guys, we are back with another video guys. तो आज का व्लॉग सच में काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज का जो व्लॉग है उसमें मेरा एक चैलेंज है जिसमें हमें काफी मजा आने वाला है वो चैलेंज कंप्लीट करके। तो सबसे पहले वेलकम करते हैं आपका नया ब्लॉग के अंदर। और अभी तक जिसने नकीब ब्लॉग को ज्वाइन नहीं किया तो कर लो लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दो। तो आप अगर मेरे व्लॉग देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाला व्लॉग आप तक पहुंच सके। आज का जो व्लॉग है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए आप मेरे इस व्लॉग में मेरे साथ बने रहिए। तो आज का जो व्लॉग है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, ये तो मैंने आपको स्टार्टिंग पे बता ही दिया। और कुछ भाइयों के ये सवाल है कि आपकी कौन सी डिवाइस है। तो ब्रो मेरे पास iPhone 11 है जो कि मैंने परचेज़ की थी आज से 2 मंथ्स पहले। तो मैंने सोचा क्यों ना व्लॉग बनाया जाए, तो इसलिए मैं आ गया हूँ व्लॉगिंग की तरफ। ये मेरे न्यू यूट्यूब चैनल है, तो प्लीज़ इस पर लाइक भी करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को भी दबा दें। तो आज का जो व्लॉग है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए आप मेरे व्लॉग साथ बने रहिए। ये चेक कर रहे हैं, ब्लैक कलर की टोपी और ये न्यू सूट पहना हुआ है, और इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आज का व्लॉग कितना इंटरेस्टिंग है। उससे पहले ब्रो आज हम सबसे पहले व्लॉग स्टार्टिंग स्प्रे मार लें यार, व्लॉग स्टार्टिंग स्प्रे मार लें, क्योंकि आज हमने काफ़ी दूर जाना है सिर्फ अपना कंटेंट बनाने के लिए। तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अभी हम अपना कंटेंट शुरू करने से पहले मस्जिद में जाते हैं और मस्जिद में नमाज अदा करके आते हैं, क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया है और जमात भी हो गई है। तो इसलिए हम जाते हैं और पहले अपनी नमाज पढ़ कर आते हैं और फिर दुआ करते हैं कि शायद हम हो जाएं अपने यूट्यूब चैनल पर एक बड़े व्लॉगर बन जाए। तो उसके कारण सबसे पहले हम जाते हैं और अपने नमाज अदा करके आते हैं, और उसके बाद फिर मैं आपको लेकर चलता हूँ कंटेंट की तरफ। आज का चैलेंज मेरा जिसके साथ है वो भी काफ़ी अच्छा यूट्यूबर है, तो इसलिए मैं आज का व्लॉग आपके मेरे साथ बने रहिए, और आज आगे आने वाले व्लॉग आपको मैं दिखाता रहूँगा। तो डेली के व्लॉग हैं, तो मेरे किसी भी व्लॉग को मिस ना करना। तो आज का जो कंटेंट है वो काफ़ी मज़े का होने वाला है। तो अब मैं चलता हूँ नमाज की तरफ और आकर आपसे मिलता हूँ, कंटेंट बनाता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह से मैं अपनी नमाज़ अदा कर आया हूँ, और नमाज़ अदा करने के बाद मैं यहाँ पर अभी टाइम हो रहा है 10, और मेरी मामा भी घर नहीं है जो कि मुझे खाना दे सकें। इसकी वजह से अभी मैं KFC ऑर्डर करने लगा हूँ, क्योंकि मुझे काफ़ी भूख लग रही है, और जिसकी वजह से मैं KFC ऑर्डर करनी पड़ेगी, नहीं तो आज भूखा सोना पड़ेगा। तो इसलिए सबसे पहले KFC ऑर्डर कर लेते हैं और फिर आपको अपने कंटेंट की तरफ लेकर चलते हैं। और मुझे काफ़ी भूख लग रही होती है और मैं अपनी कोई देखता हूँ कोई बकेट करवा लूँ खाने के लिए। तो देखता हूँ अचानक से नीचे तो कोई बकेट हुई होती है। जब मैं इसको चेकआउट करता हूँ तो एक्सट्रीम डुओ बॉक्स, यार ये इसको मैं ऑर्डर करवा देता हूँ। तो यार अभी KFC आ चुकी थी, तो यार इसको मैं आपको टेस्ट करके बताता हूँ यार कि कैसी है, यार अच्छी है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं इसको आपको टेस्ट करके बताता हूँ। VIP यार, मज़ा आ गया। तो यार शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं KFC खा चुका था इजी। आज का मेरा जो कंटेंट था वो वही KFC वाला ही था और एक मस्जिद वाला ही था। तो अभी फिर वक्त मैं अपने व्लॉग को एंड कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें, और साथ में यार मेरी तमाम वीडियो लाइक कर दें यार, प्लीज़ आपकी बहुत मेहरबानी होगी। तो अभी मैं व्लॉग को यहाँ पर एंड करता हूँ। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं कल।